ये लीजिए। धन्यवाद मैडम। ये आवाज तो कुछ सुनी सुनी लग रही है। सुनिए, आप मुझे जानते हैं क्या? नहीं मैडम, मुझे नहीं लगता कि आप मुझे जानते हैं। ये इंडियन आर्मी की शर्ट और ये बैच, ये तुम्हारे पास में कहाँ से आया? निका, तुम यहाँ क्या कर रही हो? वो मैं अबे, ये शर्ट कहाँ से आई तेरे पास? इस बैच की क्या अहमियत है पता है तुझे? चुराया है ना तूने? इसे पाने के लिए खून पसीना बहाना पड़ता है, तेरे जैसे लोगों के लिए नहीं है ये। तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम हमारी इंडियन आर्मी की ड्रेस की और इस बैच की ये बेकदरी कर रहे हो। तुम्हें पता भी है कि हमारे सोल्जर्स हमारे लिए कितना कुछ करते हैं, वो अपना खून बहाते हैं, और तुम उनकी ड्रेस की यहाँ पर बैठकर ये हालत कर रहे हो। अगर अगली बार तुमने ऐसा कुछ भी किया ना तो ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। रुक जा, नहीं तो यही मार डालूंगी मैं तुझे। तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे घर में घुसने की? तुम मुझे नहीं मार सकती। क्यों नहीं मार सकती मैं तुझे? क्योंकि आज से ठीक 10 साल पहले तुम्हारा और मेरा एक रिश्ता था, जिस रिश्ते को तुम भूल चुकी हो और शायद तुम मुझे पहचानी नहीं। लेकिन अब आगे ये मैडम फौजी के साथ जो किया वह देखने से पहले जाओ बेटे, अगर अभी कोई लड़की इस शॉर्ट में डांस कर रही होती तो तुम सब खुशी खुशी लाइक सब्सक्राइब कर देते, लेकिन आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम भी लिख देना, तुम्हारा आगे का समय अच्छा आएगा। तभी फौजी ने मैडम को सारा बात बताया कि देखो, मुझे दुश्मनों ने पूरे 3 साल से बंदी बनाकर रखा था और मुझे नहीं पता था कि मैं फिर इस दुश्मन के हाथ से छूटूं। लेकिन प्रभु कृपा, जब मैं दुश्मन के हाथ से निकला और मैं तुझे देखा तो तुम तो दूसरी शादी कर रखी हो और नहीं मुझे कोई पहचान पा रहा था कि मैं ही प्रिंस हूं। इसलिए हम मंदिर पर भिख मांगने चले गए थे।